हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुस्कान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लर्न विद मुस्कान। मैं आपको पहले थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देती हूं कि मेरा चैनल किस तरह का और किस तरह का है। ठीक है, तो ये देखें, लर्न विद मुस्कान, ये मेरा चैनल है। मैं इस पर डेली बेसिस पे एक वीडियो अपलोड करूँगी ताकि आपके साथ अलग अलग नई तरीके ट्रिक्स शेयर करूँगी ताकि आप फ़ायदा उठा सकें और आगे आपको थोड़ी सी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकें। ठीक है, जैसे पहले आज जिस बारे में मैं बात करने वाली हूँ, न्यू ट्रिक है, वह है अपने नाम की रिंगटोन सर्च करना। उसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे क्रोम में जाके, ये देखिए यहाँ पे वेबसाइट है सर्च करने की। इधर जाके ये हमारी वेबसाइट है, इस पर हमने सर्च करना है FDMR रिंगटोन, FDMR। ये हमने सर्च कर लिया। देखें FDMR, देखिए ये हमारे पास, देखें FDMR माई रिंगटोन, सर्च रिंगटोन, कॉन्टैक्टस, ये हर तरह की उसमें आ गई। ये दोस्तों ये एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें हम हर किस्म की हम इजीली और बिल्कुल फ्री अपने नाम की रिंगटोन हासिल डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके कि मैं और नई नई ट्रिक्स आपको देखने को मिले। सबसे पहले हमने FDMR आ गया, हमने इसे सर्च करनी है। ये FDMR है, इसे हमने सर्च कर लिया। ठीक है, ये आ गई गूगल पे। ये हमारे नेम की रिंगटोन है, देखिए FDMR माई नेम रिंगटोन। सही, यहाँ पे इतनी सारी हैं, आप किसी को भी सर्च कर सकते हैं इजीली, बिल्कुल फ्री। तो आप जैसे FDMR है माई नेम रिंगटोन, अभी गूगल है, यहाँ पे मैं अपना नाम अब मेरा नाम मुस्कान है तो मैं लिख दूँगी मुस्कान नेम रिंगटोन। ये आ गई। ठीक है, ये देखें, ये मुस्कान नेम रिंगटोन। देखिए गूगल ने उसने मुझे फ़ौरन अपने मेरे नाम की इतनी सारी वीडियोस बना के डाउनलोड करके दे दी हैं। अब मेरी मर्ज़ी में किसी तरह भी इन सबको यूज़ कर सकती हूँ इजीली और अपने पास सेव कर सकती हूँ सिर्फ डॉट को बट डाउनलोड करके। ये मेरे नाम की रिंगटोन है, मैं अब आपको सुना देती हूँ। ये देखिए डाउनलोड हो रही, अभी डाउनलोड करके आप सुन सकते हैं। Excuse me, Muskan, please pick up the phone. Excuse me, ये देखें विद गाना, देखें आपको बिल्कुल फ्री वीडियोस मिल रही हैं, वो भी अपने नाम के साथ रिंगटोन की। आपको अगर इस तरह की और ट्रिक्स चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास सारी नोटिफिकेशन आ सके कि आप किस तरह कर सकते हैं आगे। और मैं आपको मज़ीद ट्रिक्स शेयर करूँगी रोज़ से रोज़। उसके लिए पहले आपको लर्न विद मुस्कान चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सपोर्ट मी, इट्स माई न्यू वीडियो, सो प्लीज़ आई नीड यू।